किस लिए टाइपिंग कर रहे हो? मेरा BSF हेड कांस्टेबल का एग्ज़ाम है, तो उसमें आएगी टाइपिंग। तो कितनी स्पीड मांगी उसमें? हम उसमें मांगी है 40+ मांगी थी, जो मेरी अभी आने लगी है 3 महीने वो मुझे टाइपिंग करते हुए, तो चल रही है अच्छी टाइपिंग और एक्सपीरियंस अच्छा आ रहा है उसका। थैंक यू। थैंक यू मैम।